السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبركاته السلام عليكم امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اس وقت میں مینا میں ہوں اور یہ جو آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں یہ ہے مینا کے خیمے اور اس طرف ہے جی جمعرات جہاں پر کنکریاں مارتے ہیں شیطان آج کی ویڈیو انشاءاللہ مینا کی ہوگی مینا کے خیمے تیار کب سے شروع ہوتے ہیں اور کب تک انشاءاللہ کمپلیٹ ہو گئے تو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ہے جی ماشاءاللہ تبارک اللہ مینا کا میدان اور یہ ہے مسجد خیف ماشاءاللہ تبارک اللہ اور اس طرف اگر ہم آئیں تو یہ ہے جمعرات یہ ہے جی جمعرات اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل کوئی بندہ نہیں نہ بندہ نہ بندے کی ذات لیکن انشاءاللہ جیسے ہی حج شروع ہوگا فوری طور پر یہاں پر آپ کو لوگ ہی لوگ نظر آئیں گے ماشاءاللہ تبارک وہ دور تک ہے یہ مینا کا میدان بہت دور تک یہ دیکھیں وہ اس کے پیچھے تک یہ سارا مینا ہے اور آج ہم انشاءاللہ دیکھیں گے جا کے مینا کی تیاریاں کیسے ہو رہی ہیں اور یہ ہے جی ٹرین مینا کے آخری اسٹیشن سے یہ ٹرین چلی ہے اور جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ گراؤنڈ جو ہے حج سے پہلے ہی لگانا شروع کر دیتی ہے ٹرین پورا حج ختم ہونے تک یہ ساری کی ساری چلتی رہتی ہے ٹرین تو چلیں اندر چلتے ہیں مینا کی طرف یہ جی ہم مینا کے اندر بالکل درمیان میں پہنچ چکے ہیں اور یہ جو آپ پل دیکھ رہے ہیں یہ ٹرین کا پل ہے اسی کے اوپر سے گزر کے ٹرین جاتی ہے اور اس طرف اگر دیکھیں تو یہ ماشاءاللہ تبارک اللہ کام جاری ہے فٹ پاتھ پہ رنگ وغیرہ کیا جا رہا ہے سیٹ کیا جا رہا ہے اور اس طرف ہے خیمے یہ ہیں جی خیمے اب خیمے جو ہے یا خیمے کہہ لیں یا عمرہ حج کہہ لیں حج کی کئی کیٹیگریز ہوتی ہیں اے بی سی ڈی اس طریقے سے تو کچھ خیمے جو ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں اے سی والے بالکل پوری کولنگ کرنے والے جیسے کہ یہ ہیں یہ جپسم بورڈ کی دیوار بنا کے اور دروازہ لگایا ہوا ہے ایسی سسٹم یہاں پر لگایا جائے گا اور کچھ اس طریقے سے ہوتے ہیں جو کہ بالکل سادے ہوتے ہیں جو جن پہ صرف اور صرف کولر لگایا جاتا ہے یہ کولر ہے یہ ہے جی ایئر کولر اور ایئر کولر وہاں سے ہوا لے کے یہاں سے ہوا دیتے ہیں ٹھنڈی ہوا یہاں سے آتی ہے اور یہ اس وقت میں بالکل خیمے کے اندر ہوں تمبو کے اندر ہوں یہ ماشاءاللہ تبارک اللہ سیٹنگ کی جا رہی ہے تمبو وغیرہ کی یہ راہداری اور یہاں پر یہ لگانے کے بعد یہاں پر بھی دیوار لگائی جائے گی بالکل یہاں پر دیوار لگائی جائے گی اور یہاں پر بھی اے سی لگائے جائیں گے پتہ چل رہا ہے کیونکہ یہ جو چیز ہے یہ جپسم بورڈ اس پہ فٹ ہوتا ہے جپسم بورڈ کی جو دیوار ہوتی ہے یہ جو سامنے آپ دیوار دیکھ رہے ہیں یہ والی یہ اسی پر فٹ کی جاتی ہے بالکل اس پر فٹ کی جاتی ہے اب یہ جو حد بندی یہ پتہ نہیں کیوں ہے یہ لگائی گئی ہے یہ ہٹائی جائے گی یہ تو جو ترتیب بنائی جا رہی اس سے پتہ چلے گا باقی یہ دیکھیں ماشاءاللہ تبارک اللہ کولر سسٹم کو سیٹ کیا جا رہا ہے ایئر کولر کو ٹھیک کیا جا رہا ہے یہ اس کی جالی نکال کے رکھی ہوئی ہے یہ ہے جی ایئر کولر اندر سے کام ماشاءاللہ تبارک اللہ جاری ہے مینا کی تیاریاں ہو رہی ہیں
इस तरफ देखें, ये काट रहे हैं, कटिंग की मशीन, हर चीज़, वॉशरूम सेट किए जा रहे हैं। ये देखें, ये भाई यहाँ पर वेल्डिंग कर रहे हैं, ये भाई वेल्डिंग कर रहे हैं। इस तरीके से ये वेल्ड किया हुआ है ना, सेम यही वेल्डिंग ये नीचे की जा रही है। ये वॉशरूम, यहाँ पर नल लगाए जाएंगे, ये पाइपलाइन बिछाई, नई पाइपलाइन बिछाई है यहाँ पर नल लगाने के लिए, और यहाँ पर फिर बोर्ड लगाया जाएगा जेंट्स वाशरूम या लेडीज़ वाशरूम। ये है जी, तकरीबन वाशरूम ये पूरा तैयार हो चुका है, सब कुछ, शावर लेने की जगह, हर चीज़। और यहाँ पर ये सफाइयाँ करने के बाद पूरा फिट किया जाएगा। लो जी, यहाँ पे एक और चीज़ आपको मैं दिखा दूँ, जो स्टेशन है ना, स्टेशन में दाखिल होने के लिए ये है जी, ये जो ट्रेन चल रही है ये एक स्टेशन पे रुकी होगी, यहाँ पर ये स्टेशन है, स्टेशन नंबर पता नहीं, ये फर्स्ट है या सेकंड है, बहरहाल ऊपर दाखिल होने के लिए, स्टेशन में दाखिल होने के लिए जो हुज्जाज किराम है वो यहाँ से इस तरफ से आते हैं, पीछे से दरवाज़ा खोला जाता है, और या फिर यहाँ से ये देखिए ये गेट है, इस तरफ से आपको मैं दिखाता हूँ कि ये गेट है, ये गेट खोला जाएगा यहाँ से, और यहाँ से दाखिल होंगे हुज्जाज किराम ट्रेन पे चढ़ने के लिए, यहाँ से दाखिल होने के बाद वो सीढ़ी पे चढ़ेंगे, इस सीढ़ी से चढ़ के वो आगे जाके स्टेशन में ट्रेन का वेट किया जाएगा, और इस तरीके से हुज्जाज किराम को ट्रेन की जो सहूलत है वो मयसर होती है। इधर से जो चढ़ते हैं वो तो खैर पता चल रहा है कि ये अंदर दाखिल होने की ये गेट है, और मेरा ख़्याल है कि वापस जो अगर किसी ने वापस आना है, वहाँ से जो वापस आते हैं तो वो इस तरफ से वापस आते हैं। ये देखिए यहाँ, ये पूरा रास्ता है वापस आने के लिए, मेरे अंदाजे से ये भी हो सकता है कि ये भी ऊपर जाने का ही हो। अच्छा, अब इस तरफ वापस आते हैं मीना के जो खेमे हैं उनकी तैयारियां देखने के लिए। तो और ये देखें, ये है किचन, एक आपने किचन देखा था जो अराफात का था, और एक ये है जो मीना का किचन, किचन मतबख, अरेबिक में इसको मतबख कहा जाता है। इसमें दाखिल होकर आपको दिखाते हैं कि इसका क्या सिस्टम होता है। इस तरफ है जी, ये है किचन, चूल्हा रखने के लिए जगह, नहीं चूल्हे की इस तरफ है जगह, चूल्हे यहाँ पर रखे जाते हैं गर्म करने के लिए खाना, और इस तरफ मेरा ख्याल धोने का सिस्टम, ये नल लगे हुए हैं पानी के। ये देखें, यहाँ पर हवा आ रही है, इस वक्त गर्म हवा है, अभी तक इसका जो पानी का सिस्टम है वो सेट नहीं किया गया। माशाल्लाह तबारकअल्लाह, मीना की तैयारियाँ ज़ोरों शोर से चल रही हैं। ये आवाज़ आ रही है आपको, ये सारी की सारी आवाज़ इसी की है, एयर कूलर चलाए हुए हैं, लेकिन पानी का सिस्टम सबका जो है अभी तक सेट नहीं हुआ है। देखिए जाली उतारी हुई है और कूलिंग सिस्टम अब तक सेट नहीं हुआ। जाहिर सी बात है, इतने साल बंद रहने के बाद इसको दोबारा जब चलाया जाएगा तो ये पूरा सबसे पहले इसको साफ़ किया जाएगा, साफ़ करने के बाद दोबारा फिट किया जाएगा। ये सारे के सारे एयर कूलर के ढक्कन खुले हुए हैं, किसी का ऊपर रखा है, ये देखिए इसके ऊपर रखे हुए हैं, उसके नहीं रखे, अब किसी का ऊपर उसका सामान रखा है किसी का। सुभान अल्लाह, वाह भाई वाह, मज़ा आ गया भाई।
क्यों उस्मान भाई? जी भाई, कितने साल के बाद आपका चक्कर लग रहा है? दो साल बाद उस्मान भाई का 2 साल बाद चक्कर लग रहा है, और मैंने नींद से उठाया है कि उस्मान भाई चलें मीना का चक्कर लगा के हैं। ये देखें, जिप्सम बोर्ड की दीवार यहाँ पर फिट हो रही है, ये इसी तरीके से फिट होगी और फिर उसके बाद एसी लगेंगे। ये एसी का जो सामान है आना शुरू हो चुका है, एसी का। ये देखें हो सकता है अंदर किसी खेमे में एसी फिट भी हो चुका हो, अगर फिटिंग हुई तो इंशाल्लाह आपको वो भी दिखाएंगे। ये हम ब्रिज के नीचे से गुजर रहे हैं, माशाल्लाह तबारकल्लाह। ये जिप्सम बोर्ड, ये एसी का सारा सामान, दीवार बनाने के लिए जिप्सम बोर्ड, ये सोने का जो नॉर्मल तौर पे कैटेगरी के हिसाब से होता है, किसी अगर ए कैटेगरी है तो ए कैटेगरी के लिए इससे मोटा गद्दा होता है, सोफ़ा कम बेड होता है इससे मोटा, और नॉर्मल जो डी कैटेगरी है उसके लिए ये वाला गद्दा होता है, सेम यही वाला गद्दा होता है। ये लीजिए, यहाँ पर ये फिटिंग हो भी रही है, और अल्लाह आपका भला करे एसी भी आ चुके हैं, एसी लगने के लिए तैयार है। ये भाई यहाँ पर काटने के बाद फिट करेंगे। ये देखिए, अभी भी थोड़ा सा काटने वाला है। ये देखें, ये है जी एसी, पंखे भी रखे हुए, ये पंखे हैं बाहर के कंप्रेशर के जो पंखे होते हैं वो ये हैं, और ये अंदर लगने के लिए जो कूलिंग देने के लिए जो एसी होते हैं। ये यहाँ पर फिटिंग हो गई, अब इसको मेरा ख्याल यहाँ पर सुराख करके इसको क्लिप लगाए जाएंगे और फिट कर दिया जाएगा। ये यहाँ पर ज़मीन में फिक्स करने के लिए एक भाई जो है वो सुराख करते जा रहे हैं और दूसरे भाई नट टाइट करते जा रहे हैं। वाह ज़बरदस्त, एक ही झटके में। ये है जी मीना की तैयारियां, मीना के खेमे की तैयारी। हुज्जाज किराम के पहुंचने से पहले आपको ये जो जगह, जो आपको ये सब कचरा नजर आ रहा है, ये मिट्टी भी साफ नजर आएगी आपको, और मीना के अंदर का माहौल ही चेंज होगा, और इंशाल्लाह आप सब के साथ ये शेयर भी करूँगा कि जो ये जितनी आप देख रहे हैं जो काम है हो रहा है, कुछ तोड़ रहे हैं, कुछ बना रहे हैं, कुछ फिट कर रहे हैं, ये सारा सफाई की जाएगी। 100% सफाई करने के बाद यहाँ का जो माहौल होगा वो कुछ का कुछ होगा, बिल्कुल डिफरेंट होगा, माशाल्लाह तबारकल्लाह। तो ये थी, वो देखें स्टेशन से जो है ट्रेन गुजर के जा रही है। तो मेरा ख़्याल है कि आज की वीडियो यहाँ पर ख़त्म करते हैं, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इजाज़त चाहने से पहले आपसे एक ही गुजारिश करता हूँ कि अगर आप नए हैं और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें,
साथ लगे बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, शेयर करना मत भूलिए। इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।